थोड़ा लूज रखिए, तो ढीला छोड़ दीजिए, लूज रखिए, लूज रखिए। कुछ सुनाई पता है? हाँ, फटाक से नपा जाए। लगता है कि इतना स्वच्छ है। हाँ, लूज रखिए, ढीले छोड़िए। ठीक हो जाएगा, थोड़ा टाइम लगेगा। 3 दिन में तो सर्दी खांसी ठीक होने में लग जाता है, 3 से 5 ये दिन। तो बात सही कहते हैं। तो इन सब बीमारियों में तो थोड़ा समय देना है और उस हिसाब से इसको लगता है ठीक। 2-4 दिन करा। हाँ बिल्कुल। देखते हैं इसको, लाओ और जाइलोकेन जेल लाओ।